DTS एंड टीवी इन्फो में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में एक मल्टीमीटर है। इसकी जांच करेंगे कि ये कैसे ख़राब हो जाता है। ये टीवी चालू टीवी के अंदर एस आउट के कलेक्टर पे जैसे ही आप चेक करोगे, वोल्टेज चेक करोगे, उसी टाइम उड़ जाएगा। वहाँ हाई वोल्टेज होते हैं। यहाँ एक ये देखो एसएमडी लगी होती है। ये मेरा पुराना मीटर है, उसको रिपेयर किया था। इसकी जगह मैंने दूसरी रेजिस्टेंस लगाई थी ताकि मेरा काम हो सके। यहाँ देखिए ये कंडीशन है। यहाँ दूसरी रेजिस्टेंस लगा के आप वापस मीटर को तैयार भी कर सकते हैं, लेकिन आपको पूरा ध्यान तो रखना ही पड़ेगा कि जब टीवी की सप्लाई चालू हो तब ईएसटी के संपर्क में आने से, ईएसटी के जैसे मान लो आप कहीं ईएसटी लीकेज है और जैसे ही मीटर की लीड उसके पास में गई और ग्राउंड है, तो उसी एक सेकंड में आपको पता ही नहीं लगेगा मीटर चालू था बंद था। इस बात का पूरा ध्यान रखें आप। ये डिजिटल मीटर है, हाथों हाथ पूरा डैमेज हो जाता है। उसमें जो डायोड देखने की जो कंटिन्यू देखने का है, वहाँ से पूरा डैमेज हो जाता है। तो उसकी जगह आप एक दूसरा एसएमडी निकाल के, या तो आपके पास में उसी नंबर का एसएमडी, या फिर आप एक रेजिस्टेंस लगा सकते हैं जिससे आपका मीटर काम करेगा। मैं आपको बता दूं कि मैं एक लंबे समय से काम कर रहा हूँ टेक्नीशियन का। तो हमारे पास में पहले कांटे वाले मीटर आते थे, अभी ये डिजिटल यूज़ करते हैं ताकि बारीकियाँ, छोटे हल्के वोल्टेज भी इसमें जांच कर लेते हैं। ये देखो कंटिन्यू बताना चालू हुए, आप दूसरी रेजिस्टेंस डालते ही ये काम करेगा, वापस ये वर्किंग करेगा। ये मीटर का ये डीसी वोल्ट सप्लाई चेक करने का ये भाग है। ये 20 से 200 और 1000 वोल्ट तक ये वापस एसी सप्लाई चेक करने का है। यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू पता करना, के और ओम्स में दोनों मिलती है। ये कंटिन्यूटी और जेनर डायोड जो भी हो उससे चेक कर लेते हैं। ये हम लोग दूसरा भाग तो कम काम में लेते हैं। आपने सब्सक्रिप्शन नहीं किया हो तो प्लीज़ आप सब्सक्रिप्शन ज़रूर करें और घंटी पे क्लिक ज़रूर करें। आपको मैं एक बार वापस बता देता हूँ कि कलर टीवी ऑन हो, ईएसटी कंप्लीट काम कर रही हो, इस टाइम अगर आपने एस आउट के कलेक्टर पर आपने अगर मीटर को लीड टच किया तो उसी टाइम मीटर डैमेज हो जाएगा। आपकी मीटर की कंटिन्यूटी नहीं बताएगी। ये मीटर तैयार कर दिया, तो एक बार इसको जांच कर लेते हैं कि कैसे वर्किंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है। दूसरी रेजिस्टेंस लगाई थी अपने। इसकी बैटरी ख़राब है, ये देखो ये भी एक समस्या है। इसकी बैटरी डाउन हो गई है। बैटरी डाउन होने के कारण से ये कंटिन्यू नहीं बताएगी, लेकिन वोल्टेज और ये दूसरे कार्य होते रहेंगे। आप अपनी मीटर की बैटरी बदल दीजिए, या 9 वोल्ट की बैटरी आती है। मेरे पास में पुरानी बैटरी पड़ी थी, पहले निकाली थी मैंने, उसी को लगा रहा हूँ मैं। ये मीटर वर्किंग में है। मीटर आप कंप्लीट इसको काम में ले सकते हो, लेकिन आप हमेशा ध्यान रखें अगर ईएसटी का ग्राउंड में
डालकर कई बार अगर ईएसटी स्पार्क करेगी तो उस टाइम भी ये मीटर डैमेज हो जाता है। मेरे मीटर पहले बहुत डैमेज होते थे, साल के 5-5 मीटर इकट्ठे हो जाते। उसके बाद में मैंने ये एसएमडी की जगह रेजिस्टेंस डालना चालू कर दिया। फिर वो पता लगाया कि भाई आखिर मीटर फॉल्ट कहाँ से है, ये पता लगा था। उसके बाद में हमारा मीटर ख़राब नहीं होता है। हाँ, दूसरे को कारण जैसे कोई एसी के अंदर डाल दिया तो वो दूसरा फॉल्ट हो जाएगा, शिप चली जाएगी, तो उसके बाद में बात अलग है। लेकिन अगर ईएसटी से अगर डैमेज हुआ तो आपका ये यहाँ से ही फॉल्ट होगा, इसको आप चेंज कर लीजिए। ये रेस्टर्न है, देखो कलर कोड में बता देता हूँ, ब्राउन, ब्लैक और रेड। पुरानी किट में से या कहीं से भी रेस्टर्न निकाल के डाल सकते हैं, या कोई असेंबली निकाल के डाल सकते हैं, या ऐसा ही कोई नया मीटर हो तो उसके अंदर लगी असेंबली को, उसके नंबर को मैच करके, या दूसरे कोई अगर आपका ख़राब पड़ा हो तो उसके अंदर निकाल के भी डाल सकते हैं अगर वो सही है तो। लमसम में एक टेक्नीशियन का मीटर टीवी का काम करते वक्त ऐसे ही ख़राब होता है। आप हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आप अगर सब्सक्रिप्शन नहीं किया तो आप प्लीज़ सब्सक्रिप्शन ज़रूर करें और घंटी पे क्लिक ज़रूर करें, और हमारे साथ रहने के लिए आप खूब खूब आभार।